पीवी इंस्टीट्यूट इज द बेस्ट। मैं आप लोगों को ये चीज बता रही हूँ एज अ प्रोफेशनल मेकअप आर्टिस्ट। बहुत सारी एकेडमीज हैं इंडिया में कि जो अपनी एडवर्टाइजमेंट, अपनी मार्केटिंग ऐसी कर रहे हैं, जो अपनी एकेडमी को डेकोरेट ऐसे कर रहे हैं कि आप उसमें जाओगे, जैसे ही आप अंदर जाओगे आप उसमें स्टक हो जाओगे। सो मेरा ये कहना है कि आप एकेडमी, ऐसी एकेडमी जाओ जहाँ पे आप ये सारी उसका एम्बियंस देख कर ना जाओ। मैं ये एज अ स्टूडेंट कह सकती हूँ कि मुझे नहीं लगता कि पूरी इंडिया में या फिर पूरे दिल्ली एनसीआर में ऐसा कोई ट्रेनर होगा जो मतलब इतनी अच्छी थियोरी, इतने अच्छे प्रैक्टिकल्स और इतनी अच्छी गाइडेंस, सबसे अच्छी चीज़ कि जो वो पॉजिटिविटी जो लाती है ना बच्चों के अंदर, कि सेल्फ डाउट कभी नहीं करना, खुद को बस एंथुसियास्म में रखना है। ये सारी चीज़ें बहुत अच्छी है। थैंक यू सो मच। थैंक यू सो मच मैम।